हमारी दुनिया जानवरों को बिल्कुल ही अजीब दिखाई देती है। सबसे पहले स्नेक, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, इनका विजन इंसानों से बहुत अलग होता है और इन्हें दुनिया कुछ ऐसे दिखाई देती है क्योंकि ये थर्मल सिग्नेचर को सेंस कर पाते हैं। नेक्स्ट कबूतर, इनका विजन बहुत तगड़ा होता है। जैसे कि हमें सिर्फ ये रोड दिखाई दे रही है, लेकिन कबूतर इस रोड के क्रैक्स यानी दरारों को भी देख सकते हैं, बिल्कुल एक मैग्नीफाइंग ग्लास की तरह। नेक्स्ट बिल्ली, इनको हमारी तरह ज्यादा कलरफुल नहीं दिखाई देती, लेकिन ये रात में इंसानों के मुकाबले 6 गुना ज्यादा अच्छे से देख पाती है, यानी कि जहाँ हमें बिल्कुल अंधेरा दिखाई देगा वहाँ बिल्ली आराम से देख सकती है।